ये कीबोर्ड अपने बजट का सबसे बेस्ट वायरलेस मैकेनिकल कीबोर्ड है। ये है रॉयल कॉलेज की R75 प्रो मैकेनिकल कीबोर्ड। ये कीबोर्ड को आप 2.4 गीगाहर्ट्ज डोंगल से, ब्लूटूथ से और वायर्ड से तीनों से यूज कर सकते हो। और हाँ, ये फुल्ली RGB मैकेनिकल कीबोर्ड है जिसको आप फुल्ली कस्टमाइज कर सकते हो। इसके बॉक्स में हमें मिल जाता है 4 एक्स्ट्रा स्विच रिमूवर, Type-C केबल और एक यूजर मैनुअल। इस कीबोर्ड में ये वॉल्यूम नॉब भी मिल जाता है जिससे आप वॉल्यूम कंट्रोल कर सकते हो। एंड कीबोर्ड के इस साइड में आपको मिल जाता है ये ऑन ऑफ का स्विच, 2.4 गीगाहर्ट्ज का डोंगल और ये Type-C पोर्ट जिससे आप इस कीबोर्ड को चार्ज भी कर सकते हो और इसको वायर के थ्रू यूज भी कर सकते हो। अब इस मैकेनिकल कीबोर्ड का एक बार साउंड सुनो। इस मैकेनिकल कीबोर्ड को आप इनके वेबसाइट से बाय कर सकते हो। डायरेक्ट लिंक मेरे बायो में मिल जाएगा या फिर कमेंट कर देना कीबोर्ड, इसका लिंक मैं डायरेक्ट आपको DM कर दूंगा।